जय जगन्नाथ सामने आज आम बनैबा आयुर्वेदिक काढ़ा फॉर कफ एंड कोल्ड। तो तापे आमको यही सब सामग्री दरकार अदा डालचीनी लवंग तेजपत्र गोलमरीच मिश्री पानमधुरी तुलसी पत्र एथिरे आपण चीनी यूज करेंगे यह बदल में मिश्री गुड़ महू ऐड करेंगे। एबे आम पैन रे गोटे ग्लास पानी दे किछि समय फुटिबा को दबा सही समय रे तुलसी पत्र तेजपत्र को छाड़ी आउ सब सामग्री को टिके अधा छेचा करदे जेपरिक यही सबूर उपकारिता गुण पानी भितर ऐड हो। एबे आमे फुटुथुबा गरम पानी रे छेचिथिबा गोटा गरम मसला तापर तेजपत्र तुलसी पत्र को देदबा। एबे आमे एहा को भलो भाबरे फुटेबा को लो फ्लेम रे छाड़ीदबा जेपरिक पानीर परिमाण अधा हो जिवो। देखंतु एबे हमर सुपर हेल्दी काढ़ा प्रस्तुत हो गला। यह हमर इम्यूनिटी स्ट्रांग करे गला को आराम दिए बहुत सारा नेचुरल जिंस पड़िथिबारु स्किन मध्य ग्लो करे। तो यह को आपण माने ठंडा कासरे पीले बहुत जल्दी आराम मिले। वीडियो भल लागिले प्लीज लाइक सब्सक्राइब निश्चय करें।